सो गाइस अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखाने जा रहे हैं। शाहजेब भाई हमारे साथ है। शाहजेब भाई ये आप आज मेरा कैमरा एक मिनट, ये हम यहाँ से हमने बहुत से नोट ये देखे उठाए हैं और शाहजेब भाई शॉपर मिला और ये देखें हमारे कितने नोट। ये गाइस ये ना असली नोट है, ये नहीं कि नकली। भाई, ये भाई देखें वो नोट कहाँ पर है? मेरा फेवरेट नोट इधर ही कहीं। ये देखें ये देखें। रोकने वीडियो। तो गाइस आज मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूँ ये हुकूमत अगर ये चीज देख लेगी तो खुदकुशी कर लेगी। तो गाइस ये दुनिया का सबसे बड़ा पाकिस्तानी 10 का नोट। इधर दिखा, एक मिनट ये नंबर चेक कर लें। आधा फिर ये नंबर आ रहे हैं और ऊपर वाला नंबर दिखाओ और ये ऊपर। गाइस ये देखें ये आम नोट है जो इतना छोटा है। हाँ। और ये गाइस ये देखें हमारे पास पैसा ही पैसा हो गया है, पैसा ही पैसा। चले भाई बस कर। ये देखें हमारे पास कितने नोट हैं। ये शाहजेब भाई ने भी अपना चैनल बनाया है, इसका चैनल भी सब्सक्राइब करें। क्या भाई आपके चैनल का नाम? स्पैकी स्टूडेंट। और ये देखें एक बार फिर जिसने गाइस इधर दिखाओ सर भाई, जिसने लेने हैं ना हमसे ले ले, मुंह मांगे फ्री। ये सबसे बड़ा नोट नहीं हमने देना। ये नहीं देना, ये हमारे थंबनेल पे भी लगेगा भाई। हाँ, ये हमारा थंबनेल पे लगेगा। तो इसी के साथ हम आज की वीडियो करते हैं जी खत्म। हमने बस आपको इतना सा शुगर दिखाना था। हाँ, तो इसी के साथ हुसैन भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।